वेलकम दोस्तों, स्वागत है सीजे कैंपर्स में आप सभी भाइयों का। चेतन और जावेद फिर से आ गए एक बार नई लोकेशन पे, नए एडवेंचर पे। इस बार थोड़ा लंबा गैप हो गया। हेलो दोस्तों, हाँ गैप तो लंबा है लेकिन अब कंटिन्यू रहेगा। अब इतना लंबा गैप नहीं। आज लेट भी हैं जरा। आज नाइट कैंपिंग होगी क्योंकि गर्मी काफ़ी हो गई जरा है क्या तो खुद ही लेट निकले हैं क्योंकि गर्मी ज़्यादा है दिन में। दिन में तो पॉसिबल है नहीं फिलहाल। आज नाइट कैंपिंग होगी, नाइट कैंपिंग और कुकिंग। फिलहाल तो जा रहे इन हैं। दोनों पागलों को देखो जरा, ये दोनों पागल खड़े हैं। अभी लगभग 1 घंटा लग जाएगा पहुंचने में। हाँ इतना टाइम। अभी बज रहे हैं लगभग 5:30। इधर है ना जाम की स्थिति कुछ ज़्यादा। आज कब वही काम चल रहा ना, काम की वजह से जाम की ज़्यादा ही है। काम की अभी साल भर तो लग ही जाएगा, है ना। इतना टाइम। बाइक भी है, कारें भी निकलता है और बग्गी भी है। हाँ, घोड़ा गाड़ी देख सकते हैं आप लोग, अभी निकलेगी बगल से। ये निकली घोड़ा गाड़ी, शादियों की तैयारी। अब दूल्हा कोई बनेगा। सनसेट ऑलमोस्ट होने ही वाला है, 20-25 मिनट मुश्किल से। चलिए दोस्तों, लोकेशन पे पहुंच के मिलते हैं। फिर आगे कंटिन्यू करते हैं ब्लॉग को। आज प्रॉपर नाइट कैंपिंग होगी आज भाई, मजा आने वाला है। और पिछले वीडियो में मटर पनीर तो पानी में, सॉरी मटर मशरूम पानी में बह गया था। इस बार नहीं बहने देंगे। चोट भी उस टाइम तो पता नहीं चला, हल्के में ले ली थी, लेकिन अब चोट का पता चल रहा है तो प्रॉपर थेरेपी भी चल रही है चोट के लिए। सुबह सुबह डेली उसी में टाइम निकल जाता है, 1-2 घंटे का थेरेपी। मशरूम ने किया घायल। लेकिन हम लोग हार नहीं मानेंगे, आज फिर से मटर मशरूम बनाएंगे क्योंकि जो ठान लिया वो ठान लिया, पूरा करके मानेंगे। चलिए पहुंच के फिर मिलते हैं आप लोगों से। दोस्तों पहुंच गए हम लोग अपनी लोकेशन पे। बहुत ही बढ़िया लोकेशन, शानदार, बहुत प्यारी लोकेशन है। गाड़ी भी सेफली पार्क हो गई, देख सकते हैं इधर, ये पीछे पूरा बहुत बड़ी झील है यहाँ पे। अब यहाँ सेटअप जमा रहे हैं, खाना पीने की तैयारी करते हैं।
गाइस सब्जी ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गई है। अब बनाएंगे रोटियां। अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा सब्जी में, थोड़ा सा है अभी पकने में, थोड़ा सा टाइम है बस। ज्यादा टाइम नहीं लग रहा। देख सकते हैं बिल्कुल अंधेरा है चारों तरफ। पीछे झील तो आपको दिखाई थी शाम को जब हम लोग आए थे। जगह बहुत खूबसूरत है ना, बढ़िया जगह है। ये व्यू दिखाओ सामने का, ये वाला व्यू कैप्चर करो, ये सामने का है ना ये। हाँ तो भाइयों खाना बन के तैयार। बड़ी कसमकस से बना, हर बार कुछ ना कुछ बिगड़ ही जाता है। आज रोटियां बिगड़ गई। कहते हैं ना जो होता है अच्छे के लिए होता है। सादा रोटी की जगह बेसन ज़्यादा डालना पड़ा तो मिस्सी रोटियां बन गई आज। कोई दिक्कत नहीं, अंधेरे में पानी दिखा नहीं तो आटा हो गया ज़्यादा गीला। ये ना पर रोटियां बनी अच्छी हैं, ठीक है वो। भाइयों खाना पीना खा के फिर मिलते हैं अभी। पानी थोड़ा ज्यादा हुआ हाँ। लेकिन ठीक है, इतना तो चलता ही है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं। यही तो है कैंपिंग में, हर एनवायरनमेंट में खुद को एडजस्ट करना आना चाहिए। सही बात है भाई, कभी कुछ ज्यादा कभी कुछ किसी कम। होटल में तो रुके नहीं है, प्रॉपर चीजें नहीं हो पाई। हाँ तो कम से कम साधनों में अपना गुजारा करना। कैंपिंग में तो मेरे ख्याल से तो यही मतलब होता है। बिल्कुल सही बात है, यही। बाकी अब खाना खाते हैं पहले कि भाई भूख भी लगी है काफ़ी और खाना हो रहा है ठंडा। फिर मिलते हैं आप लोगों से।